चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि LLOYT लोडली टीवी जो LED है उसका रिमोट कैसे रिपेयरिंग किया जाता है। आइए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको ये बैक कवर खोलकर इसके दोनों सेल हैं जो उसे निकाल दो, बड़े प्यार से और आराम से, जल्दबाजी नहीं। और उसके बाद आप इसको बड़े ध्यान से देखेंगे कि यहाँ पर मुझे कोई भी यहाँ पर इसका नट नहीं दिख रहा। और मैंने इसको अच्छी तरह देखा है, लेकिन अब नट नहीं है तो ये डायरेक्ट खुलेगा। यहाँ पर मैंने पेचकस लगाया और इसको इस तरीके से मैं खोल रहा हूँ। आप देख रहे हैं कि मैंने इस रिमोट को कैसे बड़े ही प्यार से खोल रहा हूँ इसको। और लास्ट में कुछ एक जो रह जाते हैं, अब मैंने इस रिमोट को खोल चुका हूँ मैं। और ये जो प्लेट है इसको भी बड़े आराम से आपने क्या करना है, वो आपने वो एक कॉटन लेकर इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। और इसको गीले कॉटन से इस सारे स्क्रू को साफ़ करना है आपने। और दोस्तों, ये जो चीज़ है जो आपको दिख रही है, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है। आपको क्या करना है कि ये जितने भी ये जो ब्लैक ब्लैक से आपको दिख रहे हैं, इनको अच्छी तरीके से साफ़ करना है। इससे क्या होता है कि आपका अगर रिमोट कुछ बटन काम कर रहे हैं, कुछ नहीं काम कर रहे, तो इनको अच्छी तरीके से साफ़ करने के बाद आपका जो रिमोट टीवी का रिमोट है वो पूरे तरीके से काम करेगा। मैं इनको साफ़ कर रहा हूँ अच्छी तरीके से, बिल्कुल ही कोई जल्दबाजी नहीं है। एक एक का को बड़ा ही प्यार से इसको सभी बटनों को जो ब्लैक ब्लैक हैं, इन सभी डॉट्स को अच्छी तरीके से साफ़ करना है। और साफ़ करने के बाद और ये रह जाता है। अगर आप इसको साफ़ करना चाहें तो कर सकते हैं। इसमें भी मुझे कुछ डस्ट नज़र आ रहा है। दोस्तों, ऐसा करने से क्या होता है कि रिमोट की लाइफ लाइन बनी रहती है। और क्या कहते हैं कि जो आपको ओरिजिनल जो चीज़ होती है किसी भी DTH के साथ या LED के साथ, वो लंबे समय तक बरकरार रहती है, क्योंकि आपको मालूम है कि कुछ चीज़ें मार्केट के अंदर नहीं मिलती उसके साथ की। ये मैंने अच्छी तरीके से साफ़ करा। अब मैं इस प्लेट को दोबारा वैसे लगा दूँगा। और ध्यान रहे ये जो दो हैं जिससे बैटरी चलती है, इसको आपने ये करना है। और फिर उसके बाद आपने इसको इस तरीके से फिट करना है इसको। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपने देखा कि मैंने LED लोडली का किस तरीके से टीवी का जो रिमोट है उसको रिपेयरिंग करा। और उसके बाद अब ये रिमोट ओके है, काम कर रहा है। तो थैंक यू दोस्तों, आपने ये वीडियो देखा। थैंक्स अ लॉट।